हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम राहुल है और आप सबका स्वागत है एआर टेक सॉल्यूशंस में। दोस्तों, आशा करता हूँ कि इस कोविड सिचुएशन में आप और आपकी फैमिली सब ठीक है, सब हैप्पी है। अगर आपको वैक्सीन मिल रही है तो जाके ज़रूर लीजिए, क्योंकि वैक्सीन एक अपने पास सोल्यूशन है कोविड से बचने के लिए। तो सुरक्षित रहिए, वैक्सीन लीजिए और घर में ही रहिए। तो चलते अपने आज के बिल्ड के साथ। तो आज हम बनाने वाले एक प्रो सीरीज का बिल्ड जो बनाएंगे राइजन के प्रो सीरीज प्रोसेसर के साथ। आपने सही सुना, आज हम इस बिल्ड में यूज करने वाले हैं राइजन 5 प्रो सीरीज का 4650 प्रोसेसर। ये आता है, ये एक्चुअली ओईएम प्रोसेसर है, आपको बॉक्स पैक्स नहीं मिलेगा, लेकिन इसके साथ स्टॉक कूलर आता है। ये 6 कोर 12 थ्रेड के साथ एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन देता है। L3 का जिसकी 11 MB तक रहेगी, लेकिन ये 7 GPU कोर मिलते हैं। राइजन 5 3400G से कम ही मिलते हैं, लेकिन कोर्स और थ्रेड इसमें ज़्यादा है। अगर आप कोर्स या थ्रेड की डिपेंडेंसी के सॉफ्टवेयर पे ज़्यादा काम करते हो तो ये प्रोसेसर आपके लिए बेहतरीन होने वाला है। क्योंकि देखो, जो Ryzen 5 3400G है 4 कोर और 8 थ्रेड के साथ आता है, और ये आता है 6 कोर और 12 थ्रेड के साथ। दोनों का बजट सेगमेंट सिमिलर ही है, लेकिन अगर आप उस Ryzen 5 3400G के साथ जाना चाहते हो, क्योंकि उसमें वेगा 11 ग्राफिक्स आते हैं, 11 कोर्स होते हैं, तो आप वो ले सकते हैं। लेकिन ये भी ग्राफिक्स प्रॉपर्टी प्रॉपर प्रोवाइड करता है। इसके लिए जो हम मदरबोर्ड यूज करने वाला है वो आता है MSI की तरफ से A520M प्रो मदरबोर्ड। एक्चुअली ये मदरबोर्ड बना ही है खास 4th जनरेशन प्रोसेसर के लिए। एक्चुअली 3rd जनरेशन प्रोसेसर भी सपोर्ट करता है, लेकिन ये आपको पहले ही बता देते हो, Ryzen 3 3200G एंड Ryzen 5 3400G नॉट कंपेटेबल है दिस मदरबोर्ड के साथ। इन्होंने क्लियरली इधर मेंशन किया है। लेकिन ये मदरबोर्ड की अच्छी बात ये है कि इसमें 2 रैम स्लॉट आते हैं, 64 GB तक इसमें आप रैम ऐड कर सकते हो। AM4 सॉकेट के साथ आता है, 520 चिपसेट है। अच्छे कोर कैपेसिटी वाले कैपेसिटर्स लगाए हैं जो अच्छी बिल्ड क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं। इसमें आपको VGA पोर्ट नहीं आता, लेकिन DVI एंड HDMI पोर्ट आपको मिल जाता है। हम रैम यूज करने वाले टोटल डुअल चैनल रैम कोर्सेल वेगन की तरफ से आने वाली 32 MHz LPX रैम। एक्चुअली हम 16 GB रैम के साथ इधर चल रहे हैं। हम यूज करने वाले हैं SATA SSD 120 GB की। दोस्तों, एक्चुअली इसमें मदरबोर्ड में NVMe पोर्ट है, लेकिन हमें जरा आगे जाके अच्छी वाली NVMe SSD ऐड करनी है, हाई कैपेसिटी वाली। तो अभी फॉर स्मॉल बजट सेगमेंट हमने ये 120 GB की ऐड करी है फॉर टेम्पररी पर्पज। आगे जाके हम इसको एक्सपांड कर देंगे। फॉर स्टोरेज पर्पज हम यूज कर रहे हैं CRZ की 1 TB की पारापूरा हार्ड ड्राइव। ये 7200 RPM के साथ आती है और बेहतरीन रियल टाइम परफॉर्मेंस प्रोवाइड करते हैं। सेकेंड, फॉर दिस पावर कंजप्शन इंपॉर्टेंट है। देखो, इसको 450 वाट ऑफ SMPS का इनफ था, लेकिन हम 550 वाट ऑफ SMPS ले रहे हैं, क्योंकि आप अगर पावर कम ज़्यादा होती है तो आपके कंप्यूटर के पार्ट्स के ऊपर का लाइफ स्पैन जो रहता है वो कम हो जाता है। तो अच्छी पावर रहेगी, स्टेडी पावर सप्लाई रहेगा, तो आपका कंप्यूटर का लाइफ स्पैन ज़्यादा रहेगा। ये V550 एटम सीरीज का पावर सप्लाई है, अच्छा पावर प्रोवाइड करता है और स्मूथ रहता है, फ्लक्चुएशन ज़्यादा नहीं रहता है। तो ये एक्चुअली एक लिटिल बिट हम गेमिंग भी करेंगे इस पे, तो हम यूज करें Zephyrone इसका Jaguar की माउस एंड कीबोर्ड कॉम्बो। एक्चुअली ये ब्रेडेड वायर के साथ भी आता है, और दोनों माउस और कीबोर्ड की वायर ब्रेडेड रहती है, और ब्रीदिंग LED भी प्रोवाइड करता है। एक्चुअली लो बजट सेगमेंट का ये गेमिंग एडिशन है। अगर आपका बजट टोटली लो है तो आप ये इस कीबोर्ड माउस कॉम्बो के साथ जा सकते हो। जो कैबिनेट हम इस बिल्ड में यूज करने वाले हो आता है एंटेक की तरफ से, एंटेक NX 230 कैबिनेट। एक्चुअली एक अच्छा कैबिनेट है। आपको PSU स्टाउट के साथ आता है। रेयर में 120 नॉन RGB फैन भी रहता है। आगे एक आपको मेश प्रोवाइड की है एयर वेंटिलेशन के लिए, और आगे एक LED स्ट्रिप भी आ जाती है, जो आप एक बटन प्रोवाइडेड है, उसके साथ आप उसके लाइटिंग इफेक्ट चेंज कर सकते हैं। एक्चुअली ये सिंकेबल नहीं है आपके किसी सॉफ्टवेयर के साथ, लेकिन आप बाय मैनुअल इंटरवेंशन, मतलब आप बटन दबा के इसका LED इफेक्ट चेंज कर सकते हो। मॉनिटर के लिए हम यूज कर रहे हो BenQ का GW2480 मॉनिटर। एक्चुअली एक IPS मॉनिटर है 24 इंच का। माइक्रो एज डिस्प्ले है इसका। बेसिकली 75 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है एंड 5 मिलीसेकंड रिस्पॉन्स टाइम है। तो ये बजट सेगमेंट मतलब 10,000 तक आपको ये मॉनिटर आराम से मिल जाएगा, और इजीली मतलब जो इसका विविंग क्वालिटी है वो भी अच्छी है।
तो हम इसका बिल्ड करते हैं और रिव्यू करते हैं कैसे चलता है। तो ये वीडियो अंत तक देखना, क्योंकि हम लास्ट में इस हर एक पार्ट्स का प्राइजेस बताएंगे और बताएंगे टोटल कॉस्ट कितनी थी। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो करते हैं बिल्ड।
Spike is still in base. Omen kill. Enemy spotted A. Sova removed. One enemy remaining. For you. Flawless. They will die, hopeless and free. Reloading. Reloading. Enemy spotted A. No charges left. Spike carrier. I got the spike. Spike down A. Enemy spotted A. Enemy removed. One enemy remaining. Spike down A. Enemy taken out. Look your enemy in the eye. It helps with accuracy. That's dumb luck right there. ¿Qué pasa? Make no fucking sense. Man, you got off lucky, homie.